हाय फ्रेंड, केटिंग ऑफ द डे मोस्ट वेलकम टू मन्ना हाईटेक ऑनलाइन बुकिंग कारवास पर आपका हार्दिक अभिनंदन, हार्दिक स्वागत है। आप लाइव टेलीकास्ट देख रहे हैं बलडोद, एक छोटे से गांव से। और मेरा जो हाईटेक ऑनलाइन सर्विसेज वर्ल्ड का पहला है, देख सकते हैं किस तरह से इफिशिएंसी जो वर्क वो मन्ना करता है। पिनों को बारीकी से डीजल के द्वारा और बारीक जो गन है मेरे पास ऑटोमेटिक, उसके द्वारा अरे बंद रहा भाई है ओए जैक बंद रहा। किस तरह से यहाँ पर इफिशिएंसी जो वर्क होता है, गाड़ी कितनी ब्राइटनेस जो मार रही है जैसी भी देख सकते हैं। लुकिंग आर टू प्रिटी। और ये काम रिजनेबल प्राइस में करता हूँ मैं। ये काम मैं 800 रुपये में करता हूँ दोस्तों। अगर जो कस्टमर ऑनलाइन बुकिंग लेके आता है उसको 100 रुपये का डिस्काउंट हो मन्ना हाईटेक कारवास की तरफ से दिया जाता है। मैं जो जेसीबी के ऑपरेटर हैं उनसे पूछूंगा कि काम कैसा हुआ, इनका भी मैं व्यू लेना चाहूँगा क्योंकि कस्टमर सेटिस्फैक्शन मेरे फर्स्ट मोटो है। नाउ इंस्टेंट डिस्काउंट ऑल काइंड ऑफ सर्विस प्रोवाइड बाय ओ मन्ना। तो आई एम टॉकिंग एट दिस टाइम। भाई साहब आपकी जेसीबी कैसी दुबई बताएंगे? बढ़िया सुखी, जोर से बोलो, थोड़ा आवाज नहीं आ रही। अरे बढ़िया सुखी। तो ये 100% सेटिस्फाई हैं ऑपरेटर जो चला रहे हैं जेसीबी को। थैंक यू टू बात ओ मन्ना हाईटेक कारवास। बाय दोस्तों।